सरकार कह रही जल बचाओ। अरे जल तो हम बचा लेंगे, पर पहले हमें तो जल से बचाओ। इतनी ज्यादा लैंडस्लाइडिंग हो रही है, लोगों के घर जमीन में धस रहे हैं, इतनी ज्यादा बाढ़ आ रही है, बांधों के गेट खोले जा रहे हैं, पानी तो घर के अंदर खुद घुस रहा। फिर हम जल कहाँ से बचाएं? पहले हमें जल से बचाओ, तभी हम जल बचाने लायक रहेंगे।